नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल हैं, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करते हैं सब लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। तो दोस्तों हम भी एकदम ठीक हैं और आज सभी के लिए लेकर आ रहे हैं एक बहुत ही खूबसूरत गीत। एक बार ज़रूर सुनिएगा। हो सकता है दोस्तों शायद ये हमारी लास्ट वीडियो हो, उसके बाद हम यूट्यूब पे काम ना कर पाएँ, इसलिए आज फिर से एक वीडियो बना रहे हैं आपके लिए। तो एक बार ज़रूर देखिएगा कैसे हैं और ज़रूर बताइएगा। चलिए सुनाते हैं आपको एक उत्तराखंडी गीत। बस थोड़ा सा चल के आ रखे थे तो सांस फूली हुई है, इसलिए थोड़ा सा रुक गए हैं। आप लोग बने रहिए, आपको सुनाने की कोशिश कर रहे हैं हम। ये मोटर की सरा बैठती लू मोटर माँ, मोटर की सरा बैठती लू मोटर माँ, घूम्याली बाजारा बैठती लू मोटर माँ, आगे की सगेठी तिलाग की सगेठी, तेरी मायाग लागी लिगे छिला पेटी, हाँ लिगे छिला पेटी, बैठती लू मोटर माँ, ये मोटर की सरा बैठती लू मोटर माँ, खाना पीना होटल का बिछोनिया दरी का, ये समा जाना करी गे उमारा भरी का, ये उमर भरी का, बैठती लू मोटर माँ, मोटर की सरा बैठती लू मोटर माँ, हल्द्वानी का पलितार पा खोदनी नहरा, हल्द्वानी का पलतार पा खोदनी नहरा, या तो दिए गली माया या दिए जहरा, या दिए जहरा, बैठती लू मोटर माँ, मोटर की सरा बैठती लू मोटर माँ, घूम्याली बाजारा बैठती लू मोटर माँ। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। फिर अगर ठीक ठाक रहा तो फिर मिलेंगे, नहीं तो शायद हो सकता है ये हमारा लास्ट वीडियो भी हो। और आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें सभी लोग। फिर मिलते हैं एक और, अगर सही सलामत रहा तो एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। सब लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। थैंक यू।